हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू चौधरी जी सॉल्यूशन। सैमसंग 1200T है, ये वाइट डिस्प्ले आप देख रहे हैं। आप इसमें एलसीडी उतार करके जिस तरफ से प्रोब टिकी हुई है उस तरफ से 11 नंबर पिन पर आपको रेजिस्टेंस चेक करना है। अगर 11 नंबर पिन पर रेजिस्टेंस नहीं आ रहा है तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। वीडियो को पूरा देखें तभी आपका ट्रैक समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आ पाएगा। 11 नंबर ट्रैक पर रेजिस्टेंस नहीं आ रहा है, उसके लिए आपको क्या करना है, ये फ्लैश आईसी है, इसके साथ में इधर से आप गौर से देखोगे तो ट्रैक चल रहे हैं। ये क्रिस्टल है, क्रिस्टल के आगे से इस फ्लैश आईसी की तरफ ट्रैक चल रहे हैं। इसमें आपको गौर से देखना है, जो 5 नंबर ट्रैक है वो आगे जा कर के यहाँ पे डॉट टाइप बना हुआ है। आपको इस 5 नंबर ट्रैक को ट्रेस करके इस पर वायर अटैच करना है। ये वायर आप यहाँ से अटैच करोगे, विशेष ध्यान रखना है कि कहीं ये वायर जो आप इसमें इसकी पॉलिश को हटा रहे हो तो सिर्फ 5 नंबर पिन की ही पॉलिश हटे, दूसरे ट्रैक की नहीं हटे। नहीं तो आप इसको रीसोल्ड करोगे ऊपर, इसके ऊपर वायर, तो वो दूसरे ट्रैक के साथ अटैच हो जाएगा। ये सावधानी के साथ करना है। अभी ये ट्रैक आपको दिख नहीं रहा, आगे मैंने इसमें वीडियो में इमेज डाली हुई है जिसमें से आप अच्छी तरह से अंडरस्टैंड कर सकते हैं इस ट्रैक को। ये देखिए, मैंने इसमें जंपर लगाया है। ज़्यादातर 1200T के अंदर प्रॉब्लम्स आती है वाइट डिस्प्ले की। बाकी जिन सेटों में मार्केट के अंदर मतलब हर कोई करके नहीं देता इस ऐसी रिपेयरिंग, तो ये वीडियो आप देख करके आप इसमें से ट्रैक को उठाओगे तो आप डिस्प्ले में ग्राफिक बनने लगता है। ग्राफिक बनेगा तो कब कस्टमर से अच्छा पैसा भी ले सकते हैं। ये यहाँ पर 5 नंबर ट्रैक है, देख सकते हैं आप। मैंने यहाँ पर जंपर अटैच किया है, 5 नंबर ट्रैक पे ही किया है क्रिस्टल की तरफ से। इसको अटैच अभी मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि इसमें डिस्प्ले आ रहा है कि नहीं आ रहा है। एक ग्राफिक्स आ गया है। इस तरह से फ्रेंड्स आप इस प्रॉब्लम को रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें।